हेलो हाय दोस्तों, देखिए जियो का 220 मॉडल है। इसमें कस्टमर बता रहा है कि साउंड में आवाज़ नहीं आ रहा है। ये हम खोल करके दिखा देते हैं और बोला है कि 2-3 बार लगाए हैं, आवाज़ नहीं आ रहा है। किसी दूसरे के पास लगाया है, 2 बार लगाया है, बोला कि 2 वो चेंज कर दिया है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। इसका हम सॉल्यूशन करते हैं और देखते हैं। खुल रहा है, जियो मॉडल है, थोड़ा लेट से खुलता है। आवाज़ नहीं आया, हम खोलते हैं। इलेक्ट्रिशियन प्रॉब्लम क्या है? देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे है। मीटर से चेक कर लेंगे इसको। यहाँ पे हॉर्न का जो है चेक कर लेते हैं, मतलब आवाज़ दे रहा है कि नहीं दे रहा है। इसको देखिए, मतलब मेरा ये लाइन चाहिए, इसको कुछ नहीं करना है, इसको डायरेक्ट कर देना है, इसको जंपर करना होगा। ये वाले दिख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ से, और ये एसी वाले का जस्ट साइड। देखिए करके होता है कि नहीं होता है। नहीं होगा तो दूसरा नियम से करेंगे। अब इसको जंपर करते हैं। इसमें आवाज़ आता है कि नहीं आता है, नहीं। दूसरे तरीका से करेंगे। इसको पहले वैसे खोल करके देखते हैं।